हाँ, तोष कुमार अग्रवाल है और मैं वाको इंडिया फेडरेशन का राष्ट्रीय अध्यक्ष हूँ और आपके पुणे शहर में दिनांक बाईस से छब्बीस तक नेशनल कैडेट चैंपियनशिप का आयोजन किया जा रहा है और इस पूरे प्रतियोगिता में हिंदुस्तान के अलग अलग राज्यों के लगभग 2000 खिलाड़ी अधिकारी कोचेजरी इसमें भाग ले रहे हैं और इस प्रतियोगिता के बाद जो खिलाड़ी सफल होंगे जो खिलाड़ी प्रथम स्थान पे आएंगे उसके बाद सिलेक्शन प्रोसेस के द्वारा उनको जो नेक्स्ट वर्ल्ड किक बॉक्सिंग चैंपियनशिप हमारी वोडापेस्ट हंगरी में होने वाली है वहाँ पर वो पार्टिसिपेट कर पाएंगे इस पूरी प्रतियोगिता को संचालन करने के लिए हमने छिना बनाए हैं बॉक्सिंग हॉल बालेवाड़ी में छह ऋणा के अंदर कंटिन्यूस मैचेस चलेंगे हंड्रेड रेफरीज हैं जो इसकी देखरेख करेंगे जो टेक्निकल पैनल के तौर पर वहाँ पर काम करेंगे और इसी के साथ ये पूरा लाइव स्ट्रीमिंग होगा छ के छह दिनों पर लाइव स्ट्रीमिंग होगा आप हमारे यूट्यूब चैनल पर जाके कहीं पर भी बैठे हों विदेश में हों चाहे हिंदुस्तान के किसी भी कोने में हो आप देखिए फाइटर्स की फाइट को देख सकते हैं इस तरह से फाइटर अपने स्किल के हिसाब से खेल रहे हैं सात साल से लेकर पंद्रह साल तक के बच्चे बॉयज एंड गर्ल्स दोनों इस प्रतियोगिता में हिस्सा ले रहे हैं और जो नेशनल एंटी डॉपिंग एजेंसी है मिनिस्ट्री ऑफ यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर उनके लोग यहाँ पर हमें सेमिनार देने के लिए एजुकेशन और अवेयरनेस सेशन लेने के लिए पच्चीस तारीख को यहाँ पर पहुँच रहे हैं और इसी के साथ खिलाड़ियों के स्वास्थ्य को लेकर हम लोग हमेशा आगे रहते हैं हेल्थ एंटी डॉपिंग मेडिकल एजुकेशन उसी कड़ी में इस बार हमने एक एमओयू साइन किया है इंडियन स्पोर्ट्स डेंटल एसोसिएशन के हम साथ और उनके साथ मिलकर उनके पंद्रह डॉक्टर्स की टीम भी यहाँ आ चुकी है जो हमारे खिलाड़ियों को औरल हेल्थ के काम करेंगे जिस तरह से खिलाड़ियों का हेल्थ ठीक हो और खास तौर पर औरल हेल्थ के बारे में डेंटिस्ट देंट, के बारे में दांतों के बारे में उनको जागरूक किया जाएगा उनको अवेयरनेस किया जाएगा और मुझे पूरी उम्मीद है लोकल एडमिनिस्ट्रेशन का पूरा सपोर्ट हमें इसको मैच करने के लिए मिल रहा है और हम लोग इसको पुणे में सफलतापूर्वक आयोजित करेंगे और आप लोगों का पूरा सहयोग और समर्थन इसको सक्सेसफुल कराने में हमें चाहिए जो बॉक्सिंग हॉल है बालेवाड़ी बाले बाले स्टेडियम के अंदर उस बॉक्सिंग हॉल के अंदर इसके छह जिला बना के इस टूर्नामेंट को सफलता पूर्वक आयोजित किया जा रहा है और डेट जो है 22 से 26 तक है कल टीम्स आएंगी आज भी कुछ टीम पहुंच रही है लेकिन कल जो ऑफिशियली हमारी सभी टीम यहाँ पर पहुंच जाएंगे और तेईस को हम लोग शाम में इसका इनोग्रेशन करेंगे ऑफिशियली आधिकारिक रूप से और मैचेस शुरू कर देंगे नमस्कार मी निलेश रावशेला अध्यक्ष किक बॉक्सिंग स्पोर्ट्स असोसिएशन महाराष्ट्र राज्य आपण सर्वांना सांगणं आनंद होत आहे आपण आज राष्ट्रीय किक बॉक्सिंग चॅम्पियनशिप चिल्ड्रन आणि कॅडे ही बालेवाडी स्टेडियम शिवछत्रपती स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स मध्ये आयोजित केलेली आहे आणि वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशन आणि किक बॉक्सिंग स्पोर्ट्स असोसिएशन महाराष्ट्र राज्य यांच्या संयुक्त विद्यमानाने या स्पर्धा आयोजित केलेल्या आहेत आणि या स्पर्धेसाठी आमचे मार्गदर्शक वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशनचे अध्यक्ष श्री संतोष कुमार अग्रवाल सर तसेच वाको इंडिया किक बॉक्सिंग फेडरेशनचे उपाध्यक्ष श्री कार्तिकदा फळ सर यांच्या मार्गदर्शनाखाली या राष्ट्रीय स्पर्धा पार पडणार आहेत आणि या आपल्या भारत देशामधून अठ्ठावीस राज्य या स्पर्धेमध्ये येणार आहे आणि कमीत कमी पंधराशे खेळाडू आणि पंधराशे प्लस खेळाडू या आपल्या स्पर्धेमध्ये येणार आहे आणि या स्पर्धेमध्ये महाराष्ट्राच्या खेळाडूंचा सर्वात जास्त मोठा सहभाग आहे आणि महाराष्ट्राच्या खेळाडूंनी म्हणजे कमीत कमी दोनशे खेळाडू या स्पर्धेमध्ये त्यांनी सहभाग घेतलेला आहे आणि सरांनी सांगितलंय की महाराष्ट्राचा आतापर्यंत तो चांगला रेकॉर्ड राहिलेला आहे दोन हजार एकवीस मध्ये पण आपण राष्ट्रीय किक बॉक्सिंग स्पर्धे स्पर्धा आयोजित केली होती तसेच आत्ताही दोन हजार तेवीस मध्ये संतोष सरांच्या मार्गदर्शनाखाली या स्पर्धा पुन्हा आम्हाला या घेण्यास संधी मिळालेली आहे तर मी आपल्या महाराष्ट्राच्या वतीने आणि पुणे जिल्ह्याच्या वतीने आपल्या सर्व पत्रकार बंधूंना मी विनंती करतो की या स्पर्धेला तुम्ही सर्वांनी आम्हाला सहकार्य करा आणि आपल्या म्हणजे आपले जे ठावर आहेत त्यांना एक चांगला प्लॅटफॉर्म मिळा आणि तुमच्या माध्यमातून ते प्रसिद्ध होतील आणि किक बॉक्सिंग सुद्धा प्रसिद्ध होईल आणि त्यांना एक चांगला चांगली संधी उपलब्ध होईल अशी मी इच्छा व्यक्त करतो धन्यवाद नवीन असाल तर सबस्क्राईब करा लाईक आणि लिंक शेअर करायला विसरू नका घटना जी आपल्या आसपासची बातमी असेल आपल्या सर्वांसाठीची आपला चॅनल आपली बातमी सात मराठी न्यूज